अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नौशाद व्लॉग्स। आज के व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नौशाद व्लॉग्स। तो कैसे हो दोस्तों, ठीक ठाक हो यार। आज सुबह का टाइम है और अभी मैं फ्री था। तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा कंप्यूटर वगैरह की सफाई की जाए। काफ़ी दिनों से कंप्यूटर को साफ़ नहीं किया। जो मेरा पीसी है वो काफ़ी दिन हो गए, तकरीबन मंथ हो गए ना, 3 मंथ हो गए उसको साफ़ नहीं किया। वो मैं साफ़ कर रहा था और अभी कीबोर्ड में साफ़ कर रहा हूँ। आपको दिखाऊंगा, यहाँ पे देख सकते हैं आप। उसकी पहले हालत कैसी थी और बाद में दिखाऊंगा कैसी है। एंड पे देख लेना जाके कि बाद में उसकी हालत क्या होगी। मतलब साफ़ करूँगा इंशाल्लाह, अभी कर रहा हूँ। अभी थोड़ा आया हूँ बाहर खेतों की तरफ। तो ये रही बाइक और अभी घर जाता हूँ। बस थोड़ा सा काम था छोटा सा खेतों में, तो 5 मिनट के लिए आया हूँ बस, अभी वापस जाने लगा हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसलिए बस काम करते हैं। ये काम था छोटा सा, वो निपटा के चलते हैं वापस घर। तो कीबोर्ड में साफ़ कर रहा हूँ, पीसी वगैरह सब कुछ। और कीबोर्ड वगैरह आप देख सकते हैं, एंड पे जाके देख लेना ये वाले।